अभी सब्सक्राइब करें होम ब्यूटी पार्लर को और बेल की आइकन को प्रेस कर दें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू होम ब्यूटी पार्लर। मैं आरुषि आप सभी का होम ब्यूटी पार्लर चैनल में स्वागत करती हूँ। दोस्तों, सर्दियों का मौसम चल रहा है और इन दिनों घर में हर कोई बीमार रहता है, भले बच्चे हों, बड़े हों या फिर बुजुर्ग हों। और बीमारी की खास वजह रहती है सर्दी जुकाम हो जाना या फिर कफ हो जाना। तो आप कैसे अपनी सर्दी जुकाम और कफ को ठीक कर सकते हैं, वो भी घर में बनाई हुई एक आसान सी ड्रिंक से। और इस ड्रिंक की खास बात ये है कि ये पीने में जरा सी भी कड़वी नहीं लगती है। इसी के साथ ये इतनी टेस्टी होती है कि इसे आप कभी भी पी लेंगे। आपको जुकाम हो या ना हो तो भी आप इस ड्रिंक को आसानी से पी लेंगे। कई बार हम ऐसी ड्रिंक्स पीते हैं जिन्हें पीकर हमें सो जाना होता है और वो स्पेशली रात के लिए ही बनी होती है। पर इस ड्रिंक की खास बात ये है कि आप इसे दिन में कभी भी पी सकते हैं, दिन के कोई भी हिस्से में पी सकते हैं और कितनी भी बार पी सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इस टेस्टी ड्रिंक को बनाने का आसान तरीका। इस ड्रिंक को बनाने के लिए मैं आपको बताऊंगी कुछ आसान से स्टेप। तो चलिए जानते हैं उस इंटरेस्टिंग स्टेप्स के बारे में। फ्रेंड्स, इस ड्रिंक को बनाते वक्त आपको ध्यान रखना है कुछ खास बातों का। जैसे कि जब आपका दूध उबल जाए उसके बाद ही आप अदरक को डालें, और जब अदरक अच्छे से दूध में उबल जाए, अदरक का स्वाद दूध में आ जाए, उसके बाद आपको गुड़ को डालना है। ऐसा करने से आपको अदरक, गुड़ और काली मिर्ची के सारे गुण मिलेंगे और आपकी सर्दी जुकाम ठीक होने में बहुत कम वक्त लगेगा। अगर आप चाहें और आपको बहुत ज्यादा कफ की शिकायत है तो आप इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल सकते हैं। मैं तो इसमें हल्दी डालकर ही इसे पीना पसंद करती हूँ ताकि कफ की शिकायत कम से कम रहे और सर्दियाँ मेरी अच्छे से निकल पाए। आप इस ड्रिंक को पीने से अपनी इम्यूनिटी बढ़ा सकते हैं, आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ सकती है और आप पूरी सर्दी बिना कोई दवाई लिए निकाल सकते हैं। तो आज ही बनाएं इस ड्रिंक को और अपने व्यूज हमारे साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो देर किस बात की दोस्तों, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय एंड टेक केयर।